अस्सलाम वालेकुम। ये पीसीबी आई है हमारे पास रिपेयरिंग के लिए। तो ये जो यूनिट है डॉलर्स में पैल में ये आम लगती है। तो ये देखें, इसके ये 220 पे ये हर्ट्ज है इसके। तो इसके आउटपुट हर्ट्ज हैं। तो इसको अब हम खोल के देखते हैं कि ये उन्होंने भेजी है। ये कंप्रेसर जो है चल के फौरन बंद होता है। तो देखते हैं अब इसमें खोल के इसको कि इसमें कौन सा ऐसा मसला है कि ये इस तरह करती है। तो ये हमने ली, इसको खोल ली हमने। देखते हैं अब इसमें। ये देखें जी, ये इसके ऊपर प्लेट लगी होती है। ये देखें इस तरफ इस तरह। तो इसको अब हमने लिया है खोल। तो अब इसको निकालते हैं मजीद बाहर। इसके ये भी स्क्रू खोलने पड़ेंगे। ये देखें, ये भी हमने इसके लिए है खोल। तो अब इसमें ये देखें, ये भी अंदर भी इसके स्क्रू दो लगे हुए हैं। इनको भी खोलना पड़ेगा। इसको मुकम्मल खोल के इसका जो है मुकम्मल इसको व्यू देखते हैं इसका कि इसमें क्या मसला है कि जिसकी वजह से ये उन्होंने बताया कि ये चलती है और फौरन ही बंद हो जाती है। तो इसको पहले हम यहाँ से एक दफ़ा ये देखें निकाल लेते हैं जी। तो ये हमने ली निकाल जी। तो इसकी वायरें भी यहाँ से निकालते हैं इसको। ये देखें, यहाँ से उन्होंने ये रिपेयर करने की कोशिश की हुई है। ये दोबारा रीसोल्डिंग हुई हुई है। यहाँ पे नज़र आपको आ रही होगी। ये देखिए रीसोल्डिंग की इसको। तो अब इसमें एक मसला है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि इसमें कोई भी इसमें एसएमडी रेजिस्टेंस लगी हुई है। तो उसके आप देख सकते हैं कि उसके उन्होंने ऊपर इसके कोई भी इसके नंबर जो है वो मेंशन नहीं किया हुआ। तो मैं आपको स्क्रीन पे सामने दिखाता हूँ इसको। तो ये आप देख सकते हैं भाई कि यहाँ पे इसके किसी रेजिस्टेंस के ऊपर कोई भी नंबर इन्होंने मेंशन जो है ये नहीं है। ये देखें, किसी के ऊपर भी कोई नंबर मेंशन नहीं है। तो इसको अब हम ये करते हैं कि इसको चेक करते हैं कि ये क्या करती क्या है। इसको पहले चला के हम देखते हैं। ये आपको नज़र आ रहा आगा होगा। तो कोई भी नंबर इसके ऊपर मेंशन उन्होंने नहीं किया हुआ। तो अब पहले सबसे पहले इसको हम चला के देखते हैं एक दफ़ा। तो चलाने के बाद उसके बाद देखते हैं इसको में क्या मसला है या किस वजह से ये क्या मसला इसमें है। तो ये उन्होंने देखें दोबारा एक दफ़ा सबको उन्होंने सोल्डिंग किया है। लेकिन सोल्डिंग ये देख सकते हैं आप, ये देखें सोल्डिंग किया हुआ है। तो लेकिन फिर भी ये रिपेयर नहीं हुई। तो अब हम इसको एक दफ़ा सफाई भी इसकी यहाँ पे देखें। ये उसके ऊपर सारा ये पेस्ट वगैरह किसी चीज़ से सोल्डिंग की होगी उन्होंने, तो वो लगा हुआ है, आपको नज़र आ रहा होगा। तो इसको हमने ये देख लें, ये आपके सामने ये हमने लिया है, इसको निकाल दिया, सफाई इसकी एक दफ़ा कर दी है। तो फिर अब चला के भी देखते हैं। अब हम ये देखें सारा सोल्डिंग की हुई है इस तरह। तो इसको अब एक दफ़ा मैं तो ये आप देख सकते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं इसकी रिपेयरिंग। तो रिपेयरिंग करते हैं इसकी। तो अब इसकी जो है वायरिंग, उस पे हम देखते हैं वायरिंग इसकी। ये देखें आप, यहाँ पे ये कनेक्टर इसका कनेक्ट होगा यहाँ पे। और ये जो है इसका ये हमारा होगा इधर पॉजिटिव पे एल पे। ये देखें मैंने लाइन पे ये लगा दिया। और ये देखें कि यहाँ पे जो ये है इसको उन्होंने यहाँ पे कनेक्ट किया हुआ है एन पे। और ये जो है ये देखें कि यहाँ पे ये दोनों
ये L, ये और ये यहाँ पे जो ये वाली वायर इसकी ब्लैक है, जो इसको कनेक्ट की गई है, ये इन्होंने इधर लगाई हुई है। आम रूटीन में ये थर्मोस्टेट के साथ इसको कनेक्ट होके वापस आनी होती है, ये वाली हमारी। तो इसलिए हम इसको डायरेक्ट ही चलाते हैं, देखते हैं अब हम कि इसमें क्या मसला है। इसमें जो कंप्रेसर है ये ऑन होता है और बंद हो जाता है, यही उन्होंने कंप्लेन में दी थी। और सॉरी, इसके साथ ये देखें, ये एक थर्मल फ्यूज लगा हुआ है, ये ओवरलोड की समझ लें आप इसे, तो इसको निकालना पड़ेगा। ये मैंने इसके डब्बे से इसको निकाल लिया है, इसके बगैर ये ऑन नहीं होगा। तो इसको अब यहाँ पे ये देखें, मैंने यहाँ पे लगा दिया, ये ज़रूरी है, जिसके बगैर ऑन नहीं होगा। तो इसको अब हम इसके ऊपर ये देखें इसकी, अब जैसे कि आपको पता है यहाँ पे UVW होता है, इसमें काम रनिंग स्टार्टिंग नहीं होता। तो अब मैं इसको देता हूँ वोल्टेज। तो वोल्टेज देने के लिए ये देखें, ये दोनों वायरों को इकट्ठा ये देखें, और इधर भी आप चेक कर लें। मैं इसलिए बार-बार ये दिखाता हूँ आपको कि अक्सर मैकेनिक भाई मुझे फिर बार-बार कॉल करते हैं, ये इसके कनेक्शन बता दें हमें। तो ये देखें, ये इसको इसके साथ, ये बाहर के साथ इसको ग्राउंड किया हुआ है, और ये जो है ये इसकी पॉजिटिव के साथ लगाई हुई है। तो अब मैं इसको, ये देख लें आप यहाँ पे, ये इसकी वायर यहाँ पे, और ये मैं इसको यहाँ पे कनेक्ट करके अब इसको लगाता हूँ, देखता हूँ कि ये अब इस पे क्या मसला है इसमें। तो ये देखें, इसकी लाइट जो है ये एक दफ़ा ब्लिंक की, 2 दफ़ा। तो अब देखते हैं ये ऑन होता है या नहीं। तो अभी तक इसका कंप्रेसर जो है ये, अभी ये लाइट ज़रा चेक करवा दें ब्लिंकिंग लाइटों की, इसकी लाइट की, ये देखें। और इसका अभी तक ये जो है ऑन, कंप्रेसर ऑन नहीं हुआ। तो अब आप इसके देखेंगे, इसके वोल्टेज जो है कपलर पे कितने वोल्टेज हमें ये मिल रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि इसके वोल्टेज जो हैं ये कितने हैं इसकी। तो अभी एक दफ़ा इसको मैं निकालता हूँ, अभी डिस्चार्ज ये हो जाएगा। तो मीटर को हम डीसी रेंज पे, ये देखें मैं यहाँ पे डीसी रेंज पे रखता हूँ मीटर को। ऑटो पे मैंने ये मीटर रख दिया है, आपको यहाँ पे उम्मीद है कि नज़र आएगा। तो मैं अब इसको दोबारा लगा के इसके कपलर के, ये देखें कपलर को मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें जी, ये कपलर इसका है, ये इसकी लो साइड और हाई साइड इसकी। तो अब मैं इसको देता हूँ, यहाँ पे वोल्टेज चेक करता हूँ इसके। तो मैं अब देखते हैं कि यहाँ पे इसके कितने वोल्टेज जो हैं वो इसके बन रहे हैं। तो अब यहाँ पे इसके वोल्टेज जो हैं, हम यहाँ पे अभी इसको लगाते हैं। तो ये देखें यहाँ पे इसके वोल्टेज, ये देखें मुख्तलिफ इसके मिली वोल्टेज में इसके सेलर आ रहे हैं। तो ये ठीक है यहाँ पे। तो अब इसकी जो है रेजिस्टेंस देखते हैं, कोई इसकी रेजिस्टेंस जो है, इसके वोल्टेज देख के इसके रेजिस्टेंस का हम अंदाजा कर सकते हैं कि कौन सी कोई रेजिस्टेंस इसकी खराब है। तो इसको अब डिस्चार्ज होने दें, तो इसको निकाल देते हैं इसको एक दफ़ा। यहाँ पे मैं रखता हूँ माइक्रोस्कोप के आगे। तो यूं ही ये माइक्रोस्कोप, ये देखें, ये माइक्रोस्कोप के मैं सीधा सामने नज़र आ रहा। तो ये देखें, एक एक हाँ हाँ, ये देख नज़र आ गई हमें। तो एक इसकी रेजिस्टेंस जो है ये उन्होंने रिपेयर भी की, और फिर भी अभी भी उसमें हीट होके बर्न हुई हुई है ये। तो इसको देखते हैं, अभी हम दिखाएंगे ज़रा ऊपर। तो ये देख सकते हैं अब ये वाली। तो अब मैं इसे चेंज करूँगा, चेंज करके चला के देखते हैं अब हम इसको। मैं अभी चेंज करता हूँ। तो ये ऑफ कैमरा हमने इसको चेंज कर दिया, इसकी एसएमडी रेजिस्टेंस को। अब हम चला के इसको देखते हैं कि कंप्रेसर जो है ये हमारा जो है ऑन होता है या इसमें कोई मसला अभी भी है। तो उसके बाद इसकी जो है रिपेयरिंग बाकी, अगर ना ऑन हुआ तो फिर देख लेते हैं इसमें। क्योंकि इसमें सबसे बड़ा मसला यही है, जैसे मैंने आपको बताया कि इसमें उन्होंने ये जो किया हुआ है काम, इसमें कोई एसएमडी रजिस्टेंस या कोई ऐसी चीज़ जो है, उसका नंबरिंग जो है वो नहीं देते। तो अभी इसको देखते हैं अब हम कि ये ऑन होता है या नहीं, कुछ टाइम लेगा ये। तो ये अब ऑन नहीं होती, इसमें मसला इसके आईपीएम में मसला है इसके। तो इसका अगली जो इसका जो दूसरी वीडियो बनाते हैं इसके बाद, आईपीएम अभी हमारे पास ये अवेल नहीं है। तो आईपीएम नया डाल के तो आपको इसको दिखाते हैं चला के
कि इसमें और क्या मसला है, जो कुछ भी है इसका आईपीएम में फ़ॉल्ट है, आईपीएम में नया इसकी 2 पार्ट 2 वीडियो बनेगी, तो उसमें आपने देख लेना है कि किस तरह हम आईपीएम इसको नया डालते हैं। शुक्रिया जी वीडियो देखने का। खुदा हाफ़िज़।